In the name of Allah, the Most Merciful, the Most Beneficent. This is International Islamic University, Islamabad Schools, Sahiwal Campus Online Lectures. This is the lecture for grade 2 for the subject of English, and we are going to start unit number 15, which is Cricket in the Yard. And this is lecture number 1 for unit number 15. As this is the first lecture from this unit, so we will cover reading, word meanings, and its question answers. I will read the lesson for you, you will read it with me, then I will give you the meanings of difficult words, and you are required to write down those words and meanings in your classwork notebook. Then we will move towards the exercise and cover the section of questions and answers. I will give you the answers of some questions, and some of the questions will be assigned to you as your homework. Okay. Dear students, please open your English classwork notebook and prepare your index for today's classwork. Write down serial number, date, and today's topic. And the topic is cricket in the yard. Pause the video and prepare your index. Okay. Before we begin with the reading, make sure that you have your English student's book, your classwork notebook, and your complete stationery available with you. Listen to the teacher attentively and carefully and follow all the given instructions. Your pencil should be sharp and your eraser should be very neat. When you are required to write down anything, you can pause the video and complete your writing work and then continue the lecture. If you don't understand anything or you need to listen anything again, you can rewind the video and listen to the things again, as this is a recorded lecture. Make sure to do your writing works very neatly. Okay. Grade 2 students, please open your English student's book, page number 86. Mark date and day on the top of this page. Here, the reading of this lesson is starting. Prepare your classwork page by writing date and day on the top of this page, and the topic is cricket in the yard. I am going to begin the reading. You will read the lesson with me. Just put your finger on the first word of this lesson. I will read it and you will move your finger on the line that I am going to read. Then you will read it with me. Okay. What is in this lesson cricket in the yard? इसका क्या मतलब है cricket in the yard? Yard कहते हैं सहन को, ground को, जो घर का ground होता है. Cricket in the yard, कभी आपने घर के सहन में cricket खेली है? कैसा होता है घर के सहन में cricket खेलना? आपको permission मिलती है? Most often it is not. मामा कहती हैं कि घर के सहन में cricket नहीं खेलनी, क्योंकि जो ball होती है वो या तो विंडो को लग सकती है, या फिर वो आपके प्लांट पॉट्स को लग सकती है, या फिर वो किसी को भी लग सकती है. इसलिए हमें घर के सहन में खेलने की, क्रिकेट खेलने की परमिशन बहुत कम मिलती है. इस लेसन में भी ऐसा ही है. मारिया एंड दानियाल वांटेड टू प्ले क्रिकेट. मारियाज मदर सेड नॉट टू प्ले क्रिकेट नेक्स्ट टू द हाउस, बट मारिया प्लेड देयर. शी वॉज अ गुड प्लेयर ऑफ क्रिकेट, बट दानियाल वॉज नॉट वेरी गुड. दानियाल हिट द बॉल that bounced off the wall and nearly hit a cat who was asleep on the step. The cat knocked over a pot which went crashing into the ground. Okay, मारिया खेल रही थी तो वो बहुत केयरफुली खेल रही थी, क्योंकि वो एक अच्छी प्लेयर थी, लेकिन दानियाल एक अच्छा प्लेयर नहीं था. उसने उसकी जब बैटिंग की बारी आई, दानियाल ने बॉल को हिट किया और बॉल वॉल से बाउंस होके एक कैट को लगने लगी थी. कैट डर गई और जल्दी से कैट ने जब जंप किया तो वो जाके एक प्लांट पॉट में लग गई और प्लांट पॉट टूट गया. इसके बाद क्या हुआ होगा? ऑफ कोर्स उन्हें डांट पड़ी होगी या उनकी पिटाई लगी होगी. ओके, लेट्स सी कि इसके बाद क्या हुआ. ओपन योर इंग्लिश स्टूडेंट्स बुक पेज नंबर 86 एंड योर इंग्लिश क्लासवर्क नोटबुक, द क्लासवर्क पेज दैट यू हैव प्रिपेयर्ड फॉर टुडेज क्लासवर्क. ड्रॉ अ लाइन इन द मिडल ऑफ पेज. द फर्स्ट सेक्शन इज फॉर वर्ड्स एंड द अदर इज फॉर मीनिंग्स. Okay, let's begin the reading. Cricket in the yard. Can I play cricket with Daniel? Maria asked. अब मारिया ने किससे पूछा होगा? Can I play cricket with Daniel? Of course, मारिया ने अपनी मामा से पूछा होगा.
Yes, of course, but please don't play next to the house, replied mummy. अब उसकी मम्मी ने क्या कहा? Of course आप खेल सकती हैं, लेकिन आप घर के बिल्कुल सामने नहीं खेलेंगी. Replied means answered. Write down these words and meanings in your notebook. जैसे जैसे आपको ये words और meanings screen पे नज़र आएंगे, आप साथ साथ इनको write down करते जाइएगा. Okay, back to reading. Why not? asked Maria. Because I don't want you to knock my plants over. अब मामा उसे क्या कह रही हैं कि मैं नहीं चाहती कि आप मेरे प्लांट्स के जो पॉट्स हैं उनको हिट करो, क्योंकि ऑफ कोर्स अगर वो हिट किए जाएंगे तो वो टूट जाएंगे. तो फिर मामा के वो प्लांट्स तो अगर टूट गए तो वो उन्हें दुख होगा, इसलिए वो कह रही हैं कि मैं नहीं चाहती कि तुम मेरे प्लांट पॉट्स को हिट करो, इसलिए जो घर के सामने आपने नहीं खेलना. ओके. दानियल वॉज वेटिंग इन द yard. Yard means ground. Let's play here, said Maria. अब Maria कहती है चलो यहीं खेलते हैं. यहाँ खेलने से तो मामा ने मना की है, Maria फिर भी उन्हें कह रही है कि चलो यहीं खेलते हैं. I thought your mother said. अब इस बात के बाद आगे three dots हैं. देखें page number 86 पे जहाँ पे लिखा हुआ है let's play here, said Maria. I thought your mother said. थ्री डॉट्स, थ्री डॉट्स का मतलब ये है कि अभी वो बात अपनी कर रहा था, दरमियान में ही मारिया ने इंटरप्ट कर दिया उसे और अपनी बात स्टार्ट कर दी. अभी दानियल का सेंटेंस कंप्लीट नहीं हुआ. आई थॉट योर मदर सैड, अभी आगे वो बात कर रहे थे तो मारिया ने क्या बोल दिया? आई नो बट वी विल बी केयरफुल, मुझे पता है मामा ने क्या कहा है, लेकिन हम केयरफुली खेलेंगे, एहतियात से खेलेंगे. ठीक है. ओके, कम टू द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 87. Daniel bowled and Maria batted. She was a good player and she hit the first ball behind the hen coop. Hen coop क्या होता है? वो जो एक box जिसके अंदर hens रखी हुई होते हैं, chickens रखे होते हैं, उनको उसको कहते हैं hen coop. She ran to the fence 4 times before Daniel found it. Okay, क्या हुआ? Maria batting कर रही थी. Maria ने ball को जोर से hit किया और ball जाके कहीं गुम हो गई और मारिया ने जल्दी जल्दी जो बाउंड्री लाइन थी, जो फेंस थी, उस तक 4 times उसने वहाँ पे रन्स किए और इससे क्या हुआ, उसके उसने 4 runs स्कोर कर लिए. और जब तक दानियल ने वो बॉल ढूंढी तब तक मारिया के 4 runs स्कोर हो गए. 4 runs शी शाउटेड. शाउटेड मीन्स येल्ड लाउडली, क्राइड लाउडली, ज़ोर से कहना 4 runs. अब वो खुश हो रही है ना कि 4 runs हो गए मेरे. Daniel bowled again. This time Maria batted the ball towards the house. Daniel caught it just before it hit a plant pot. Maria ने अब जब next ball आई, Maria ने उसको hit किया और ball जाके plant pot को लगने ही वाली थी, Daniel ने उसको catch कर लिया. अब उसने catch कर लिया, अब क्या हुआ? Maria out हो गई. Out, he cried. It was Daniel's turn. अब Daniel की बारी थी batting करने की. He hit a couple of balls but didn't run. Couple of balls मतलब 2 balls उसने खेली, play की, लेकिन वो कोई run नहीं बना सका क्योंकि वो एक अच्छा player नहीं था. अब उसने क्या try किया? अब उसने try किया कि मैं ball को ज़ोर से hit करूँगा, ball दूर जाएगी और मैं जल्दी जल्दी runs बना लूँगा. Then he hit a low ball that bounced off a wall and nearly hit a cat. क्या हुआ? उसने एक ball प्ले की, हिट की, वो बॉल वॉल को जाके बाउंस हो गई. बाउंस मीन्स जंप हुई, स्प्रैंग हुई, ज़ोर से लग के जैसे वापस आती है ना ज़ोर से, उस तरह से जो बॉल थी वो ऊपर को उड़ के गई वॉल से और एक कैट वहाँ पे सो रही थी, उस कैट को वो लगने ही वाली थी. हु वॉज असलीप ऑन द स्टेप. द कैट लीप्ड इन फ्राइट. लीप्ड मीन्स जम्प्ड. अब वो कैट को लगने ही वाली थी, कैट ज़ोर से जंप की और क्या हुआ, leaped in fright means डर के उसने ज़ोर से जंप किया and knocked over a pot which went crashing into the ground. बॉल ने कैट ने जब ज़ोर से जंप किया वो जाके एक प्लांट पॉट में लगी और प्लांट पॉट ज़मीन पे गिरा और टूट गया. क्रैशिंग मीन्स टॉर्न और ब्रोकन. आर यू राइटिंग द मीनिंग्स? वेरी गुड. आर यू enjoying द स्टोरी? आई एम रियली enjoying इट. यू मस्ट बी enjoying इट. Okay, come to the next. Oh no, mourned Daniel. Mourned मतलब wailed, complained, यानी कि अब उससे एक mistake हो गई, तो उसने कहा oh no, जब हमसे कोई
मिस्टेक होती है या जब हमें कुछ बुरा लगता है तो हम ऐसे कहते हैं ना, ओह नो, ऐसे ही दानियाल ने बोला. द पॉट स्मैश्ड इन टू एंड लीव्स एंड अर्थ फ्लू ऑल अराउंड. ओके, हुआ क्या, पॉट ज़मीन पे गिरा, दो हिस्सों में टूट गया. और जो उसे जब कोई चीज़ ज़मीन पे ज़ोर से गिरती है तो फिर उसके बाद उसके जो पीसेस होते हैं वो ऊपर को उछलते हैं ना, ऐसा ही हुआ उस प्लांट पॉट के साथ भी. द पॉट स्मैश्ड इन टू एंड लीव्स द अर्थ एंड फ्लू ऑल अराउंड. वो ज़ोर से गिरा, उसके जो पीसेस थे वो इर्द गिर्द उड़ के गए. मम्मी हरीड आउट ऑफ द हाउस. जो मामा थी वो ज़ोर ज़ोर क्विकली अपने घर से भाग के बाहर आई, लुकिंग वेक्स्ड. अब वो बहुत ज़्यादा गुस्से में और परेशानी वाले गुस्से में लग रही थी. लुक व्हाट यू हैव डन, देखो तुमने क्या कर दिया. शी स्नैप्ड, स्नैप्ड मीन्स उसने उसे गुस्से में पकड़ा और झंझोड़ दिया. देखो तुमने क्या कर दिया, किसे पकड़ा होगा, ऑफकोर्स मारिया को, क्योंकि वो मारिया की मम्मा है. आई टोल्ड यू नॉट टू प्ले नियर द हाउस, मैंने तुम्हें कहा था कि आप घर के बाहर नहीं खेलेंगे. अब मारिया ने क्या रिप्लाई किया, इट वॉजेंट अस मामा, ये हमने नहीं किया. मारिया सेड, इट वॉज द कैट, ये तो कैट ने किया है. हाउ इंटरेस्टिंग इट इज़. मारिया ने बोला, मामा ये ऑफकोर्स प्लांट को तो उन्होंने हिट नहीं ना किया, उन्होंने तो कैट के पास बॉल कैट के पास गई, कैट डर गई और कैट ने जब जंप किया तो वो पॉट को लगी, मारिया तो नहीं लगी. लेकिन मिस्टेक किसकी थी, ऑफ कोर्स इन बच्चों की थी, क्योंकि उन्होंने मामा की बात नहीं मानी. क्लियर? आपको जब आपकी मामा कुछ कहती हैं आप उनकी बात मानते हैं, और अगर आप नहीं मानते तो फिर क्या होता है, डांट पड़ती है. ओके, हैव यू रिटन ऑल द वर्ड मीनिंग्स, दैट्स वेरी गुड. डिड यू इन्जॉय द स्टोरी, आई रियली इन्जॉयड इट. नाउ वी विल डू आर क्वेश्चन आंसर्स. You will write down these questions and their answers in your classwork notebook. Come to the next page and write the topic questions. These questions are on your page number 87 from students book. Question 1 is, where did mummy want them to play cricket? Okay, ये question आपने notebook पे नहीं लिखना क्योंकि ये book पे fail होने वाला है. आप book पे ही tick mark करेंगे. Where did mummy want them to play cricket? Mama कहाँ कहती थी कि cricket खेलो? In the house, next to the house, away from the house. Mama कहती थी घर में खेलो या घर के सामने खेलो? कहाँ कहा था मामा ने? मामा ने कहा था घर से दूर खेलो. Option C, away from the house. Take option C, away from the house. Question number 2 is, think of words that could take place of these words in the story. Okay, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि यहाँ पे 3 words given हैं और आपसे कहा गया है कि ऐसे words ढूंढ के लाएं जो कि इन words के meanings, उनके उन words के और इन words के meanings same हों. For example, जैसे अभी मैंने आपको word meanings करवाए हैं ना, वो for example जैसे shouted और cried, इन दोनों का meaning same है. और मैंने आपको बताया कि smashed means broken, तो स्मैश्ड और ब्रोकन इन दोनों वर्ड्स का मीनिंग सेम है. इसी तरह ये जो आपको 3 वर्ड्स गिवन है, आपने इनके सेम मीनिंग वाले वर्ड्स ढूंढने हैं, ऐसे वर्ड्स जो इनको रिप्लेस कर सकते हैं, जो इनकी जगह पे यूज़ किए जा सकते हैं. ओके, एंड द वर्ड्स आर स्मैश्ड, लीप्ड, हरिड. मैं ऑलरेडी आपको ये वाले वर्ड्स के जो मीनिंग्स हैं वो करवा चुकी हूँ. सो स्मैश्ड मीन्स हिट एंड ब्रोकन. यू कैन राइट डाउन ओवर हियर broken or you can write hit. This question will be done on your notebook. Write down your question and its answer. B is leaped. Leaped means jumped. C is hurried. Hurried means ran quickly. Have you written? Pause the video and write down this question and its answer in your notebook. Okay. Come to the next. Question number 3. Why was it good thing that Daniel caught the ball? जब मारिया ने हिट किया बॉल को और दानियाल ने उसको कैच कर लिया. अगर दानियाल कैच ना करता तो क्या होता? बॉल प्लांट को लगने ही वाली थी और दानियाल ने उसको कैच कर लिया. अगर दानियाल कैच ना करते तो बॉल जाके प्लांट को लग जाती. If he didn't catch the ball, it would hit the plant. If he didn't catch the ball, it would hit the plant. Write down this question and answer in your notebook.
वेरी गुड. नाउ लेट्स डिस्कस आवर टुडेज होमवर्क. दिस इज द एंड ऑफ टुडेज क्लास वर्क. ओके, ओपन योर डायरी, राइट डाउन डेट, सब्जेक्ट एंड योर डायरी. सब्जेक्ट इज इंग्लिश एंड राइट डाउन टुडेज डेट ओवर हियर. एंड योर डायरी इज डू क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6 फ्रॉम पेज नंबर 87 ऑफ स्टूडेंट्स बुक इन योर होमवर्क नोटबुक. ओके, क्वेश्चन आंसर्स में हमने क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 अपनी क्लास वर्क नोटबुक पे कर लिए हैं. अब आप क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 4, 5 और 6 अपनी होमवर्क नोटबुक पे करेंगे. क्वेश्चन 4 है, व्हाट वुड यू हैव सेड एट द एंड ऑफ इफ यू वर मारिया. जैसे मारिया को एंड पे मामा ने जब डांटा तो मारिया ने कहा कि ये हमने तो नहीं किया, ये तो कैट ने किया है. अगर आप होते मारिया की जगह तो आप क्या कहते? अगर मैं होती तो मैं कहती आई एम सॉरी मामा, आई विल टेक केयर नेक्स्ट टाइम. मैं तो ये कहती. आप क्या कहते ये आपने अपनी होमवर्क नोटबुक पे लिखना है. क्वेश्चन नंबर 5 इज, हाउ डू यू थिंक दानियाल फेल्ट. आपको क्या लगता है दानियाल को कैसा फील हुआ होगा जब मामा ने आके मारिया को डांटा? तो दानियाल बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुए होंगे, या दानियाल डर गए होंगे, या दानियाल हो सकता है हंसे हों कि मारिया को डांट पड़ रही है. आपने ये लिखना है कि दानियाल ने कैसा फील किया जो आपको लगता है. ओके, क्वेश्चन नंबर 6 इज, हुज फॉल्ट वॉज दैट द पॉट फेल ओवर. व्हाट डू यू थिंक दैट जब पॉट गिरा तो किसका फॉल्ट था? कैट का फॉल्ट था, या मारिया का फॉल्ट था, या दानियाल का फॉल्ट था? मेरा ख्याल है कि वो मारिया का ही फॉल्ट था, क्योंकि मामा ने उसे कहा था कि आप सहन में नहीं खेलेंगे और उसने मामा की बात नहीं मानी, जिसकी वजह से ये सब हुआ. आपको क्या लगता है, क्योंकि बॉल को हिट तो दानियाल ने किया था, आपको क्या लगता है कि ये किसका फॉल्ट था? आपने अपना आंसर और उसकी रीज़न होमवर्क नोटबुक में लिखनी है. इज़ इट क्लियर? अनदर होमवर्क इज़ फ्रॉम योर वर्कबुक. यू विल डू पेज नंबर 58 ऑफ वर्कबुक. नोट डाउन योर डायरी. गुड लक फॉर योर होमवर्क. दिस इज एंड ऑफ टूडेज लेसन. अल्लाह हाफिज़.